वेलकम टू सक्सेस की 90। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जी के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को लिया है। आप इस वीडियो को पूरी वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए और आप अपने आपको चेक कीजिए इनमें से कि आप इनमें से कितने प्रश्नों को सही कर सकते थे और आपको इनमें से कितने प्रश्न नए पता चले हैं। तो आप दोस्तों इस बात का हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आपको इनमें से कितने प्रश्न नए पता चले हैं और आपने इन्हें नोट किया है। दोस्तों, आपको इस वीडियो देखने से आपको क्या होगा, आपको ये पता चलेगा कि आपकी कितनी तैयारी चल रही है दोस्तों, क्योंकि एसएससी सीजीएल के हिसाब से ये एसएससी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो दोस्तों। और जो रेलवे एनटीपीसी का भी एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों इसमें दे रखे हैं। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, पहला जो क्वेश्चन है वो दे रखा है कि ब्याज दर नीति किसका अंग है। दोस्तों, ब्याज दर नीति किसका अंग है, वो है मुद्रा नीति का, यानी इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इसके बारे में चाहो तो नीचे डिटेल में पढ़ सकते हैं। देखिए, बहुत सारा डिटेल में लिखा हुआ है। फिलहाल मैं आपको आगे की ओर ले चलता हूँ। अगला प्रश्न 277 है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 275 प्रश्न हैं वो इससे पहले के वीडियोज़ में मैं डाल चुका हूँ। ये वीडियो का दोस्तों ये 7वां पार्ट रहेगा जहाँ तक मेरा ख्याल है। दोस्तों 6 वीडियो मैं बना चुका हूँ। प्रत्येक वीडियो 50 प्रश्नों का है। तो ये सीरीज जो 400 प्रश्नों की है इसमें मैं 6 वीडियो बना चुका हूँ। ये 7वां वीडियो है। तो आप पूरी वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए। आप अगर चाहो तो आप पिछले वीडियो भी इन वीडियो की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इन वीडियो की जो पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहो तो वो भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, मैं इसका पीडीएफ की जो लिंक है वो मैं इसके डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। दोस्तों, मैं आपको बता दूँ, अगला प्रश्न है निम्नलिखित प्रथम ओलंपिक खेल कब आयोजित हुए थे। क्योंकि अभिलिखित प्रथम ओलंपिक खेल कब आयोजित हुए थे। अभिलिखित, ओके दोस्तों, अभिलिखित प्रथम ओलंपिक खेल कब आयोजित हुए थे। दोस्तों, ये कब हुए थे, इनमें से 4 ऑप्शन दे रखे हैं। इसका ऑप्शन दो, ऑप्शन नंबर बी। देखिए अभिलिखित ओलंपिक खेल जो स्टार्ट हुए थे दोस्तों, वो हुए थे 776 ईसा पूर्व में। मैं दोस्तों आपको बता दूं कि मेरे वीडियो में चिड़ियों की आवाज़ आ सकती है, इसके लिए सॉरी यार। मेरे पास स्टूडियो नहीं है क्योंकि मैं जंगल में वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए दोस्तों चिड़ियों की आवाज़ आती रहती है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, आप अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो यार कृपया से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जो मुझ गरीब पर आपने दया दिखाई है इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर बने रहना चाहते हैं, आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर दें। इससे क्या होगा, इसके बाद मैं जो भी वीडियो डालूंगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहेगा और हमारे वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो यार लाइक कर देना। और दोस्तों, अगर हमारे वीडियो में आपको कोई भी कमी नज़र आए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि हमें उसमें क्या सुधार करना चाहिए। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा 278 है। 278 में क्या रखा, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार खेल कूद के क्षेत्र से संबंधित है। क्योंकि खेल कूद के क्षेत्र से संबंधित है, क्योंकि अर्जुन पुरस्कार भी है, द्रोणाचार्य पुरस्कार भी है, ध्यानचंद पुरस्कार भी है, नॉर्मन बोल। क्योंकि खेल कूद के क्षेत्र से संबंधित नहीं है होना चाहिए, यानी इस क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन ही गलत लिखा हुआ है मेरा ख्याल है जहाँ तक। देखिए, खेल से संबंधित कौन सा नहीं होना चाहिए, हम फिलहाल इसका ऑप्शन देख लेते हैं। देखिए, नॉर्मन बोला कृषि के क्षेत्र से उत्कृष्ट कार्य हेतु दिया जाता है, तो इसमें नहीं होना चाहिए। तो क्वेश्चन गलत दे रखा है दोस्तों। नॉर्मन बोला इसका सही आप यहाँ पे नहीं लिखा हुआ होना चाहिए। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा 279 है। 44 वर्ष के अंतराल के बाद भारत और चीन के बीच सीमा व्यापार जिस स्थल पर शुरू हुआ उसका नाम है। क्योंकि 44 वर्ष के अंतराल के बाद भारत और चीन के बीच सीमा व्यापार जिस स्थल पर फिर से शुरू हुआ है उसका नाम दोस्तों क्या है, नाथुला। देखिए, इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है कि 44 वर्ष के अंतराल के बाद यानी भारत और चीन के बीच फिर से व्यापार शुरू हुआ, कहाँ पर, नाथुला में, यानी इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही था। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा 280 रहेगा। 280 में दोस्तों क्या है कि बाल स्ट्रीट का नाम किसके संबंधित है, किससे होना चाहिए। दोस्तों, यहाँ पे ये मिस्टेक हुई है, यहाँ पर किससे होना चाहिए। बाल स्ट्रीट का नाम किससे संबंधित है। देखिए, इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, यूएसए का वित्तीय केंद्र है। क्या है, जो बाल स्ट्रीट है वो यूएसए का वित्तीय केंद्र है, यानी इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा 281 रहेगा। देखिए, 281 जो रहेगा, देखिए दोस्तों 281 में क्या दे रखा है कि औद्योगिक निर्गम नीति का अर्थ है।
देखिए बहुत बड़े बड़े इसमें ऑप्शन दे रखे हैं, मैं इसलिए आपको सीधे सीधे ऑप्शन बता देता हूँ। इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं। विदेशी कंपनियों को भारत छोड़ने के लिए मजबूर करना, औद्योगिक निर्गम का अर्थ। देखिए दूसरा ऑप्शन है व्यावसायिक एककों को भीड़ भाड़ वाले इलाकों से बाहर जाने के लिए मजबूर करना। ओके दोस्तों, उसके बाद देखा, देखिए मैं आपको बता दें इसका चौथा ऑप्शन सही है। औद्योगिक क्या दोस्तों, औद्योगिक निर्गम नीति का अर्थ है कि व्यवसायिक एककों को बंद कर देने की अनुमति। ओके दोस्तों, अब इसके बारे में आप चाहो तो डिटेल में नीचे पढ़ सकते हैं। ये मुझे भी समझ नहीं आ रहा कि एककों क्या होता है। देखिए नीचे लिखा हुआ है। फिलहाल हम 282 प्रश्न पर चलते हैं। इतना बड़ा क्वेश्चन है, उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे। कैंसर एक ऐसा रोग है जिसमें दिखाई देता है दोस्तों, कैंसर एक ऐसा रोग है जिसमें दिखाई देता है अनियंत्रित कोशिका विभाजन। ओके दोस्तों, यानी इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। बढ़ते अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा रहेगा 283। देखिए 283 में क्या दे रखा है, यदि पृथ्वी के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड ना हो तो भूपृष्ठ का तापमान। देखिए अगर पृथ्वी के वायुमंडल में अगर कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होगी तो भूपृष्ठ का तापमान दोस्तों ऑटोमेटिक ही कम रहेगा, वर्तमान से कम हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही होना चाहिए। ये कार्बन डाइऑक्साइड ही जो सबसे ज़्यादा ऊष्मा को खींचने वाली गैस है दोस्तों। कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो सूर्य से निकलने वाली जो भी गर्मी है या हम लोगों से, वो सारी कार्बन डाइऑक्साइड सोख लेती है। और कार्बन डाइऑक्साइड ना हो तो वर्तमान से कम हो जाएगा तापमान अपने आप, यानी इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही रहेगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा 284। दोस्तों वीडियो को जल्दी जल्दी शुरुआत ख़त्म करते हैं। देखिए मैं और भी काम देखना है। अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाला पहला व्यक्ति था। देखिए अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाला पहला व्यक्ति था वेलेंटिना यानी यूरी गागरिन। देखिए अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाला पहला व्यक्ति था, वो था यूरी गागरिन, यानी इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। यूरी गागरिन दोस्तों कहाँ का था, रूस का था। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा रहेगा, देखिए 285 में क्या पूछा गया है। 285 में पूछा गया है कि इलेक्ट्रिक हीटर की कुंडली बनाने में किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रिक हीटर की कुंडली बनाने में दोस्तों प्रयोग किया जाता है नाइक्रोम। इलेक्ट्रिक हीटर की जो कुंडली बनाई जाती है दोस्तों, जो वो टेढ़ा मेढ़ा तार होता है वो बना होता है नाइक्रोम का, यानी इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। आप चाहो तो इसके बारे में कुछ डिटेल में पढ़ सकते हो। फिलहाल मैं अगला प्रश्न आपको दिखाता हूँ। सुदूर संवेदी युक्ति में एक अंतर्निर्मित स्रोत होता है। सुदूर संवेदी युक्ति में एक अंतर्निर्मित स्रोत होता है, क्या होता है दोस्तों? सुदूर संवेदी युक्ति में एक अंतर्निर्मित स्रोत क्या होता है? एक्सरे किरण, गामा किरण, पराबैंगनी किरण या अवरक्त किरण। देखिए उसमें एक्सरे किरण होना चाहिए मेरे ख्याल से। देखिए ऑप्शन दे देते हैं, अवरक्त किरण। तो सुदूर संवेदी युक्ति यानी मतलब दूर की वस्तुएं देखने के लिए उसमें जो पता लगाने के लिए जो किरणें होती हैं वो कौन सी होती हैं? अवरक्त किरण, यानी इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा 287 रहेगा। 287 में क्या दे रखा है? परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? दोस्तों परमाणु बम का आविष्कार किया था ऑटो हॉर्न ने, यानी इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इसके बारे में चाहो तो नीचे डिटेल में पढ़ सकते हैं। ओके दोस्तों, रेडियम की खोज की थी मैडम क्यूरी और पियरे ने। तापकता का जो सिद्धांत था अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा 288 है। निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय शैल है? देखिए चूना पत्थर, ग्रेनाइट, मार्बल, सिलेट। देखिए कौन सा आग्नेय शैल है? इसके लिए देखिए ऑप्शन नंबर बी ग्रेनाइट। ग्रेनाइट जो है वो आग्नेय शैल। देखिए चूना पत्थर भी नहीं है, मार्बल भी नहीं है। देखिए मार्बल क्या होता है? वो होता है कायांतरित शैल। ओके दोस्तों, ग्रेनाइट जो है वो है आग्नेय शैल। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। देखिए नीचे लिखा हुआ भी है डिटेल में। आप हम अगले पेज पर चलते हैं। तो अगले पेज पर जो हमारा पहला प्रश्न है वो ओलिव रिडले एक प्रसिद्ध क्रिकेटर थे, कछुए की जाति है, घास जैसी वनस्पति है, ओलिव पेड़ का दूसरा नाम। तो ओलिव रिडले जो है वो क्या है दोस्तों? वो है ओलिव रिडले जो कछुए की एक जाति है, यानी इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर दोस्तों। अगला प्रश्न हमारा रहेगा दोस्तों रहेगा 290। 290 क्या दे रखा है? 290 में कि गीजर एक जल स्रोत होता है जो निरंतर जल फेंकता है, रुक रुक कर जल फेंकता है, नियमित अंतरालों पर जल और वाष्प फेंकता है, केवल भाप फेंकता है। इसकी जो गीजर है वो क्या है? नियमित अंतरालों पर जल और वाष्प फेंकता है,
यानी इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। यानी इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। आप चाहो तो इसके बारे में डिटेल में पढ़ सकते हैं नीचे। अगला प्रश्न 291 रहेगा, नाथपा झाकरी विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है। देखिए, नाथपा झाकरी विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है। इसके लिए 4 ऑप्शन रहेगा, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश। देखिए, नाथपा झाकरी जो विद्युत परियोजना है वो है हिमाचल प्रदेश में, यानी इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा रहेगा 292। देखिए, आप इसको नोट कर लीजिए चाहें तो, नाथपा झाकरी विद्युत परियोजना कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में। ओके दोस्तों, प्रश्न नंबर 292 पर चलते हैं। दोस्तों, प्रश्न नंबर 292 में क्या है, बारदोली सत्याग्रह के बाद वल्लभ भाई पटेल को सरदार की पदवी दी, किसने दी दोस्तों। तो बारदोली सत्याग्रह के बाद जो वल्लभ भाई पटेल को सरदार की पदवी दी थी दोस्तों, वो बारदोली की महिलाओं ने ही दी थी। लेकिन देख लेते हैं इसमें कौन सा ऑप्शन दे रखा है, महात्मा गांधी द्वारा। ओके दोस्तों, यानी इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही। दोस्तों जो सरदार की जो उपाधि तो बारदोली की महिलाओं ने ही दे दी थी, लेकिन उसके बाद भी देखिए घुमाकर पूछा गया है, उसके बाद दोबारा मतलब कहा गया होगा सरदार, वो महात्मा गांधी ने कहा होगा। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा रहेगा 293, क्योंकि 293 पर हम चलते हैं। 293 दोस्तों, अगले देखिए 293 पर हम आ चुके हैं। 293 में क्या है, आर्यभट्ट और आर्यभट्ट और बराहमिहिर के सुविख्यात नाम किसके युग के साथ संबंधित हैं। देखिए, आर्यभट्ट और बराहमिहिर जो थे वो किसके काल में थे। तो इसके लिए ये ऑप्शन गुप्त काल में थे। कौन, आर्यभट्ट और बराहमिहिर जो थे वो गुप्त काल में ही थे। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा रहेगा 294, और आर्यभट्ट और बराहमिहिर गुप्त काल में थे। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। आप चाहो तो इसमें डिटेल में पढ़ सकते हैं। देखिए, अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है। देखिए, जो भारतीय संविधान का जो 70वां अनुच्छेद है दोस्तों, वो अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है, यानी इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इसके बारे में चाहो तो थोड़ा बहुत डिटेल में नीचे पढ़ सकते हो। ओके दोस्तों, देखिए इसे सबके बारे में लिखा हुआ है। जो अनुच्छेद 15 है वो धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान पर आधारित है, और 16 है वो रोजगार में अवसर की समानता पर, और देखिए जो 17 वो अस्पृश्यता का उन्मूलन, और अनुच्छेद 18 विभिन्न प्रकार की उपाधियों का अंत। ओके दोस्तों, देखिए अनुच्छेद 18 भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप चाहो तो इसे नोट कर लीजिए। देखिए, प्रश्न नंबर 295 है, भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्मनिरपेक्षता को सर्वधर्म समभाव कहता रहा। देखिए, भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा भारतीय धर्मनिरपेक्षता को सर्वधर्म समभाव कहता रहा। देखिए, इसके लिए 4 ऑप्शन दे रखे हैं, डॉक्टर एस राधाकृष्णन, डॉक्टर जाकिर हुसैन, देखिए मैं थोड़ा जूम आउट करता हूँ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद रानी जैसे। देखिए, जो डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे वो इसका राइट ऑप्शन है। ओके, यानी इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा रहेगा 296। 296 में दोस्तों क्या है कि यदि चाय का दाम कम हो जाए तो कॉफ़ी की मांग। देखिए, अगर चाय का दाम कम हो जाएगा तो कॉफ़ी की मांग दोस्तों क्या होगा, घटेगी या बढ़ेगी। देखिए, तो कॉफ़ी की मांग जो है उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा मेरे ख्याल से। देख लेते हैं इसका ऑप्शन। देखिए, इसका ऑप्शन नेक्स्ट पेज पर है। देखिए, इसका ऑप्शन मैंने देख लिया है, यदि चाय का दाम कम हो जाए तो कॉफ़ी की मांग दोस्तों घट जाएगी। ओके दोस्तों, ये क्यों घट जाएगी इसके बारे में आप चाहो तो अभी मैं आपको डिटेल दिखाता हूँ। ओके दोस्तों, अभी दिखाता हूँ आपको डिटेल। दोस्तों, ये रही इसकी डिटेल, आप चाहो तो पढ़ सकते हो। यदि चाय का दाम कम हो जाए तो कॉफ़ी की मांग घट जाएगी। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि चाय और कॉफ़ी एक दूसरे के प्रतिस्थापक हैं। एक की कीमत बढ़ जाने पर सामान्यतः लोग दूसरे का उपयोग बढ़ा देते हैं। ओके दोस्तों, यानी इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था। हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा 297 में क्या है दोस्तों, मुद्रास्फीति होती है जब समस्त पूर्ति समस्त मांग से अधिक हो, समस्त मांग से कम हो, समस्त मांग के बराबर हो, उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए, मुद्रास्फीति दोस्तों कब होती है, जब बाज़ार में पैसा बढ़ जाता है, यानी मुद्रास्फीति का मतलब महंगाई। देखिए, तो समस्त मांग से कम हो,
यानी इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही होना चाहिए। ठीक है, यानी इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन, दोस्तों हमें पता तो होता है लेकिन जो प्रश्न आते हैं वो कुछ घुमा फिरा दिए जाते हैं जो हमें समझने में थोड़ी दिक्कत हो जाती है। तो मुद्रास्फीति होती है जब समस्त पूर्ति समस्त मांग से कम हो। ओके दोस्तों, यानी बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। आप चाहो तो डिटेल में पढ़ सकते हैं। अगला प्रश्न हमारा 298, गोल्डन हैंडशेक योजना का संबंध है। दोस्तों गोल्डन हैंडशेक योजना जो होती है वो शेयर बाजार से मुझे लग रहा है संबंधित होती है। देखिए स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से, यानी इस गोल्डन हैंडशेक योजना के मतलब ये है कि आप स्वयं अपने आप रिटायरी ले सकते हैं। आप जैसे कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं या किसी कंपनी के आप कोई भी CEO हैं तो आप खुद उसकी सेवानिवृत्ति छोड़ सकते हैं। वो उस योजना को कहते हैं गोल्डन हैंडशेक योजना। इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति से। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न 299 रहेगा, एक्स किरणों की खोज किसने की थी। दोस्तों एक्स किरणों की खोज जो की थी वो डब्ल्यू रांजन ने, यानी इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये मुझे देखते ही याद आ गया, इसलिए इसे बताने में मैंने आपको देरी नहीं की है। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न 300 नंबर रहेगा। देखिए 300 नंबर में क्या दे रखा है, पीतल एक एलॉय है। देखिए पीतल जो है वो तांबा और जस्ता का मिश्रण होता है, यानी इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही होना चाहिए। देखिए बी ऑप्शन ही सही है। देखिए मुझे कैसे याद है, मैंने एक मैथ का क्वेश्चन किया था उसमें आया था पीतल का अनुपात दे रखा था तांबा और जस्ता, यानी इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न दोस्तों रहेगा 301 जो कि नेक्स्ट पेज पर होगा। तो बढ़ते हैं अगले पेज। तो दोस्तों हम अगले पेज पर आ गए हैं। अगले पेज क्या है, वह देश कौन सा है जहां ड्रिप सिंचाई का प्रयोग अधिक कुशलता से किया जाता है। देखिए ड्रिप सिंचाई का मतलब होता है बूंदाबांदी। खेतों में ऐसे पाइप लगा दिए जाते हैं, उनमें छेद होते हैं, जो पाइपों द्वारा जो सिंचाई होती है उसे बोलते हैं ड्रिप सिंचाई। तो किस देश में सबसे ज़्यादा होती है दोस्तों, ये होती है मेरा ख्याल है इजराइल में। देखिए इजराइल का सही ऑप्शन ही वही मैं बताने वाला था, और नीचे भी हमें दिख रहा है जो ड्रिप सिंचाई वो इजराइल में सबसे ज़्यादा कुशलतापूर्वक की जाती है। ओके दोस्तों, हम बढ़ते हैं 302 नंबर पर। पेज क्वेश्चन नंबर 302 पर, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली और कोलकाता को मथुरा और वाराणसी के रास्ते से जोड़ता है। देखिए इनमें 4 ऑप्शन दे रखे हैं। कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग नई दिल्ली कोलकाता को मथुरा और वाराणसी के रास्ते से जोड़ता है। दोस्तों ये हमें ऑप्शन नहीं पता है, इसका ऑप्शन हम देख लेते हैं। देखिए ऑप्शन नीचे दे रखा है, ऑप्शन नंबर बी NH2 जो है वो दिल्ली कोलकाता को वाराणसी और मथुरा के रास्ते जोड़ता है। ओके दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का जो है वो बी ऑप्शन सही है। तो दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न रहेगा हमारा 303 में क्या रखा है दोस्तों, लिच्छवी दोहत्र किसे कहते हैं। दोस्तों लिच्छवी दोहत्र किसे कहते हैं, इसके लिए 4 ऑप्शन दे रखे हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं लिच्छवी दोहत्र कहते हैं समुद्रगुप्त को, यानी इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। देखिए लिच्छवी दोहत्र कहते हैं समुद्रगुप्त को, यानी इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा रहेगा 304। आप इसके बारे में चाहो तो डिटेल में पढ़ सकते हैं। 304 में क्या, बुद्ध धम्म और संघ मिलकर कहलाते हैं। देखिए बुद्ध धम्म और संघ मिलकर कहलाते हैं। देखिए त्रिरत्न कहलाते होंगे मेरा ख्याल है। फिलहाल हम इसका सोल्यूशन आपको दिखाते हैं पहले। देखिए जो बुद्ध धर्म और संघ मिलकर कहलाते हैं त्रिरत्न, यानी इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर दोस्तों। अगला प्रश्न हमारा अगले पेज पर है, तो इस क्वेश्चन का पहला ही ऑप्शन सही था। देखिए दोस्तों हम अगले पेज पर आ गए हैं। क्या है अगले पेज पर जो अगला क्वेश्चन है 305, 1921 ईस्वी में नरेंद्र मंडल या चैम्बर ऑफ प्रिंसेस किसके द्वारा आरंभ किया गया। 1921 में नरेंद्र मंडल या चैम्बर ऑफ प्रिंसेस जो किया गया था वो ड्यूक ऑफ कैनॉट ने इसका आरंभ किया था। काय का, नरेंद्र मंडल या चैम्बर ऑफ प्रिंसेस, कब, 1921 में। यानी इस क्वेश्चन को आप चाहो तो नोट कर सकते हैं। ड्यूक ऑफ कैनॉट ने 1921 में नरेंद्र मंडल और चैम्बर ऑफ प्रिंसेस को आरंभ किया था। ओके दोस्तों, तो आप चाहो तो इसे नोट कर लीजिए। फिलहाल मैं आपको अगले प्रश्न को ले चलता हूँ, आप चाहो तो इसके बारे में डिटेल में पढ़ सकते हो। क्योंकि अगला प्रश्न 306 रहेगा, 44वें संशोधन के अंतर्गत कौन सा विधिक अधिकार बन गया। देखिए 44वें संशोधन के अंतर्गत जो संपत्ति का अधिकार था दोस्तों वो कानूनी अधिकार बन गया था मेरा ख्याल है। देखिए बी ऑप्शन ही सही है। जो 44वां संशोधन हुआ था उसमें संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार बना दिया गया था। देखिए मैं आपको 305वां नंबर जो क्वेश्चन है दोबारा एक बार दिखा देता हूँ, मुझे भी याद हो जाएगा। कि 1921 ईस्वी में नरेंद्र मंडल या चैम्बर ऑफ प्रिंसेस, यानी दोनों नाम हैं, ड्यूक ऑफ कैनॉट द्वारा आरंभ किया गया था। ओके दोस्तों,
बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा 307 रहेगा। देखिए 306 तो मैंने आपको बता दिया, ऑप्शन नंबर डी। अब 307 पर चलते हैं। भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाएगी? देखिए भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाएगी, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। दोस्तों ये किसके कहने पर बनाएगी, इसके लिए 4 ऑप्शन दे रखे हैं। देखिए इनमें 4 ऑप्शन दे रखे हैं, ये बेबल प्लान, क्रिप्स मिशन, अगस्त ऑफर या कैबिनेट मिशन। देखिए भारत की जो संविधान सभा बनाई गई थी दोस्तों, वो कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर यानी कैबिनेट मिशन के कहने पर बनाई गई थी। यानी इस क्वेश्चन का जो है वो डी ऑप्शन सही है। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। आप इसको चाहें तो डिटेल नीचे देख सकते हैं, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए ये रही इसकी डिटेल की, जो 1946 ईस्वी में जो कैबिनेट मिशन ने जिसकी जो सिफारिश की थी, उसी के आधार पर संविधान सभा बनाई गई थी। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। पंचायती राज प्रणाली पहले किन 2 राज्यों में लागू की गई? देखिए पंचायती राज प्रणाली पहले किन 2 राज्यों में लागू की गई थी दोस्तों, इसका ऑप्शन रहेगा ऑप्शन नंबर ए, आंध्र प्रदेश और राजस्थान। यानी इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। पंचायती राज प्रणाली पहले किन 2 राज्यों में लागू की गई थी, तो ये की गई थी दोस्तों आंध्र प्रदेश और राजस्थान में। यानी इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर यार वीडियो अच्छा लगा तो यार लाइक कर दो, अगर यार चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न नंबर 309, रॉलेट एक्ट 1919 किसके काल में लागू किया गया था? ये रॉलेट एक्ट 1919 किसके काल में लागू किया गया था? इसके लिए जो पहला ऑप्शन ही सही है, लॉर्ड चैम्सफोर्ड के काल में रॉलेट एक्ट स्टार्ट हुआ था। ओके दोस्तों, यानी इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा 310 रहेगा। देखिए 310 नहीं है, 309 तक ही दोस्तों ये वीडियो की समाप्ति हो गई और ये लास्ट प्रश्न था इस वीडियो का। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अब मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो यार लाइक कर दो, अगर ख़राब लगा तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में हमारी कमियों को बता दिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में। ओके, गॉड ब्लेस यू।